एनएमसीएच अस्पताल में पानी ही पानी, आईसीयू में तैर रही हैं मछलियां। बिहार का गौरव, चाहे वो नालंदा विश्वविद्यालय अथवा नालंदा मेडिकल कॉलेज हॉस्पिटल, इनकी चर्चा पूरे दुनिया में होती है। आज बिहार अपना गौरव खो रहा है। हम बात कर रहे हैं पटना में स्थित नालंदा मेडिकल कॉलेज हॉस्पिटल के बारे में, जो आज एक तालाब बन चुका है। बिहार की राजधानी पटना में 2 दिन से हुई तेज बारिश ने इस अस्पताल की काया पलट दी है। पटना के कई इलाकों में पानी जमा हो गया है। वहां के लोग परेशान हैं, परंतु सबसे ज्यादा चौंका देने वाली बात यह है कि सड़क के साथ अस्पताल में पानी भरने के कारण मरीज परेशान हैं। आज पटना का नजारा कुछ और ही है। गंगा के किनारे स्थित एनएमसीएच अस्पताल, जिसमें गंदा पानी घुस गया है। वार्ड्स में मरीज बेड पर लेटे हैं, पर नीचे फर्श पर गंदे पानी में कीड़े के साथ साथ मछलियां भी रेंग रही हैं। 2 दिन की जरा सी बारिश में अस्पताल पानी पानी हो गया है। मरीजों को तो परेशानी हो ही रही है, परंतु डॉक्टर भी परेशान हैं। डॉक्टर जो सलाह देते हैं कि गंदे पानी से दूर रहना चाहिए, क्योंकि इससे इंफेक्शन होने का खतरा होता है, और यहाँ आज सारे मरीज उस गंदे पानी के बीच में रहने को मजबूर हैं। साथ ही डॉक्टर भी उसी गंदे पानी में इलाज करने के लिए मजबूर हैं। तड़पती गर्मी में बारिश का इंतजार सभी को रहता है, लेकिन कभी कभी ये बारिश ही मुसीबत की पोटली साथ लेकर आती है। इस बारिश से ना सिर्फ लोग परेशान होते हैं, बल्कि सरकार की भी पोल खोल कर रख देती है। हमने बारिश में कार बाइक को तैरते देखा है, परंतु पटना में तो तैरता अस्पताल ही खड़ा हो गया है। अस्पताल में ये हाल केवल ओपीडी या वार्ड्स का नहीं है, आईसीयू का भी यही हाल है। गंभीर मरीजों के इलाज के लिए बने आईसीयू में भी पानी भरा पड़ा है। अस्पताल में लगभग 2-3 फीट गंदा पानी भर चुका है, जिसमें कीड़े, बिच्छू और मछलियां तैर रही हैं। लोग जिस उम्मीद से अपना इलाज और स्वस्थ होने हॉस्पिटल आते हैं, उसी हॉस्पिटल उनके लिए बीमारी का घर बन गया है। ऐसे हॉस्पिटल में वो कैसे स्वस्थ होंगे? ये हाल अस्पतालों का ही नहीं, पूरे पटना का हो रखा है। अब सवाल ये उठता है कि ना अस्पताल से पानी निकालने की चिंता है, ना ही मरीजों को और कहीं रखने की। ऐसे में मरीजों की बिगड़ती हालत पर कौन जिम्मेदार होगा, सरकार या फिर अस्पताल का प्रशासन? थैंक यू सो मच।